ये अस्सलाम वालेकुम। आज मैं खा रहा हूँ अहमद बलूची की सब्ज़ी, मतलब उनकी बनाई हुई सब्ज़ी, अहमद बलूची की सब्ज़ी नहीं। तो ये हम सब भाइयों को बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। स्पेशली मैंने तो मोर भाई से कहा था कि मेरे लिए ये इसको अच्छे से बनवा के लेके आइएगा। तो थैंक्स तबूर भाई, सब्ज़ी बहुत अच्छी है। और अहमद बलूची भाई, अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा करे। थैंक यू।